करती है, वो हमारे शरीर में प्रवेश करती है। फिर हमसे बाकायदा बात करती है, तो हम कहते हैं माँ जो बैठे हैं देख ले किसकी क्या समस्या है देखा। जो लोग ये सोचेंगे कि अब कीर्तन आधा हो गया, अब हम चले और माता जी तो गा रही होगी, तो कब उसने फूक मारनी पानी में, तो कब गल तो बात करनी, तो ऐसा नहीं होना काम, ठीक है। तो इस तरह झोली भरी जाती, तब वो देखती है कि एक बच्चे को कौन किसी से बैठा है। उस टाइम कोशिश रखा करो आप लोग कि आप लोग अपनी मन की इच्छा बोल दिया करो। कोई आ जाता है तो हम भी कह देते हैं आप बैठ जाओ बाबा, बैठ जाओ 5 मिनट, बैठ जाओ 5 मिनट के लिए, बैठ जाओ, बच्चों का सुन लो, बच्चों का दुख ले जाओ। उस टाइम आप अपने मन की बोला करें। ये एक असली भक्ति होती है, ये एक असली पूजा है, ये आपका असली भजन है। ये आप घर में चाहे कितना मर्जी भजन कर रहे, सब आप लोगों में से पूजा पाठ करते हैं, लेकिन ये चीज तो आप बरसों तक नहीं अपने घर में उत्पन्न कर सकते। पहले तो घर का ही शुद्धिकरण होना बहुत मुश्किल है, इतना मुश्किल है। हम लोग इतने हवन करते हैं, इतने भंडारे करते हैं, तब जाके हम लोगों के घर का शुद्धिकरण नहीं होता है, तो आम इंसानों के घर का कैसे होगा। तो इसलिए कहा जाता है कि जहाँ भी कहीं सत्संग हो रहा, पाठ हो रहा, कीर्तन हो रहा, खासकर मैं अपने दरबार की बात कहती हूँ कि यहाँ तो आप पहले भजन सुने, जिसको ठीक होना, प्रॉपर ठीक होना है। जैसे कह रहे थे ना आयुर्वेदिक वाला हिसाब किताब, कहाँ गई पूरी मम्मी कहती है कि भाई आयुर्वेदिक दवाई ठीक होती है, होम्योपैथी ठीक होती है, लेट कर दी है फर्क, लेकिन कर दी है फर्क। चलो उन्होंने आजमाई है, एलोपैथिक ऐसी होती है कि भाई इंस्टेंट फर्क कर लेती है, लेकिन साइड इफेक्ट भी होते हैं। तो ये चीज़ का सच बात है, ये लॉजिक है इस चीज़ का, है ना, सनातन धर्म है ना, इसमें इतनी बड़ी बड़ी शक्तियाँ हैं ना कि पहले जो ऋषि मुनि होते थे वो ऐसे ही ठीक करते थे, हवन के द्वारा, भजन के द्वारा, मंत्र के द्वारा। तो तब क्यों नहीं कहते, तब क्यों नहीं कि मोह होती थी, तब क्यों नहीं ऐसा सब होता था। उस टाइम भी तो वही ऑर्गन थे, वही अंदर किडनी थी, वही पार्ट्स थे, और ना ऐसी सी बीमारियाँ थी, ठीक है ना। तो उस टाइम भी ऐसे ही करते थे। वो किस तरह करते थे, इसी तरह करते थे वो ठीक, जैसे हम कर रहे हैं, इसी तरीके से करते थे। लेकिन भाई बैठना पड़ता है, समस्या भी आप लोगों को, आप लोग कहते हैं जल्दी भी जाना, ये भी करना, कोई कहता हमारी छत पे आवाज़ आती, कोई कहता जी हमारे नीचे आवाज़ आती। नहीं, मैं सब कह ले रही, किसी इक्वल बात नहीं। आप ही का ना क्वेश्चन नहीं है, ये आपको लगा होगा, आप पे बहुतों का सेम क्वेश्चन है, सेम क्वेश्चन है। आप जैसा मेरे पास आते हैं ना, तो कहती कोई हमारे आगे गिर जाता है, कोई पीछे गिर जाता है। देखो जी, इन चीज़ों के लिए कुछ नहीं किया जा सकता, आप नहीं लड़ सकते। जितना आप लड़ोगे आप उतना मुसीबत में पड़ोगे। इसका इलाज क्या है, किसी की छत के नीचे बैठ जाओ, कैसे किसी की छाते के नीचे लग जाओ, ठीक है ना, उसके नीचे लग करके आप जैसे उनके सानिध्य में वो चलाते हैं वैसे चलाओ, और फिर आप भक्ति करो। अगर आप कह रहे हो मैं 15 व्रत रखती हूँ, मैं 20 व्रत रखती हूँ, उससे क्या होगा, हेल्थ खराब होगी, आपका जो वो व्रत की जो चीज़ है वो वहाँ पहुँच ही नहीं रही है। देखो जी, अब कर रहे हैं ना आप लोग पूजा, आपको पता लग रहा है ना, मस्ती छा रही है ना, भक्ति कर रहे हैं, भजन कर रहे हैं, जो लोग जुड़े, पता लग रहा है ना कि पहले भी करते थे, क्यों नहीं करते थे, करते थे ना पहले। और अब क्या रंग चढ़ते हैं, अपने बच्चे पर आफत आती है, तुम अपना मंत्र बोलते, तुरंत आपका बच्चा ठीक होता है, आप ठीक होते हैं। देखो जी, मैं गुरु दीक्षा जिन्होंने ली हुई है बच्चों को, उनको बड़े रंग लगे हैं, माँ भगवती ने अच्छे अच्छे रंग लगाए हैं। जो लेना चाहे ले, मंत्र बोलते ही अपनी व्यथा दूर करने के लिए। जो आप अपने शरीर की व्यथा और अपना दुख खुद दूर कर सकते हैं ना, कोई दूसरा नहीं कर सकता, ठीक है। तो इसलिए होते हैं गुरु मंत्र। तो गुरु अच्छा ले, और गुरु मंत्र का क्या होता है, आपको बैठते जबते सारी पता लग जाता है शक्ति। अगर आपका कायदे का गुरु होगा, आप जैसे ही गुरु मंत्र का उच्चारण करेंगे, आपको उस मंत्र की जो शब्दों से ही पता लग जाएगा कि हमारा जो गुरु है बड़ा सक्षम है, और इसने इस पे सिद्धि करी है, और इस पे शक्तिपात किया है, तब हमको दिया है। तो जो चाहने वाले शिष्य है वो अपने गुरु को अपनी जान से भी ज़्यादा चाहते हैं। उनको पता है कि उसने अपने जीवन की जमा पूंजी हमको दे दी है। आज उसने हमको वो चीज़ दे दी है जो अनमोल है, प्राइसलेस है, जिसका कोई मोल नहीं है, इसका कोई मोल नहीं है। अगर आप सोचें कि हम 50,000 दे दे, लाख दे दे, 2 लाख दे दे, इसको हमको मंत्र दिया, उसकी कीमत नहीं है कुछ। ये आजीवन जमा पूंजी आपको दी है, और ये कोई बिरला गुरु किसी को देता है। इसको रटने से आप प्रभु के धाम की यात्रा कर सकते हैं। आपके रास्ते की गंदगी साफ होती है। जब आप ध्यान मेडिटेशन करते हो, तो जो रास्ते में आपको छोटी निम्न कोटि की शक्तियाँ भगवान से जाने के पास रोकती है, उनको ये हटाते हैं, उनको हटाते हैं। बड़े बड़े रूप इनके होते हैं, तो आपको प्रभु निधन करते हैं। आप देखिए, अगर आपको किसी प्रधानमंत्री के पास जाना, राष्ट्रपति के पास जाना, आपको अपनी फाइल लेकर के जाने के लिए कितने लोगों से मिलना पड़ेगा, कितने लोगों से मिलना पड़ेगा। और कई बार तो धक्के भी मारेंगे, कई बार चक्के फाइल भी मार देंगे,
करते हैं ना ऐसे, जब तुम लोग ऐसे करते हैं तो भगवान से मिलन इतनी आसानी से कैसे होगा? हजारों दूर पटक पटक के मारते हैं कि कहाँ चले, कैसे चले। फिर पूछेंगे कहाँ से आए, कैसे? उसके सानिध्य से आए, वो हमारा गुरु। अच्छा, उसने बोला, उसने भेजे तुम? हाँ, वो जा करके गया है, हमने भेजा था उसको, ठीक है। उसका चल तब तू चला। ये फर्क है, ये रियलिटी है। मैं आपको ये चीज बता रही हूँ, ये वीडियो में आगे भी जाएगी, इसलिए पानी पिए छान के गुरु बनाए जा, ठीक है? नहीं तो आपको बार बार आप जाएंगे, कितना आप ध्यान करो, कितना मेडिटेशन करो, आप प्रभु से मिलन नहीं कर पाते। बिरला ही कोई करता है। मैं भी कह रही हूँ, मैंने भी किया है, मैं नहीं कह रही हूँ किया है, पर बिरला ही कोई होगा जिससे प्रभु स्वयं है, जिससे मिलने। देखो जी, किसी को भगवान भजते हैं, किसी को भगवान भजते हैं। कोई भगवान को भजता है, किसी को भगवान भजते हैं। ऐसे भी लोग हैं इस धरती पर, ऐसे भी लोग हैं, ऐसे भी हैं जिनको भगवान भज रहे हैं। ऐसा नहीं है कि नहीं, पीछे पीछे दौड़ रहे हैं भगत के बस में या भगवान, ठीक है? तो इसलिए ये बहुत जरूरी है, किसी के कायदे में ले, मंत्र ले, दीक्षा ले, उसको जपे, जप करके अपना रास्ता साफ करें, तब आगे करें। क्योंकि ये दिन हमारे खत्म होते जा रहे हैं, सबके खत्म हो जाए। किस दिन हमने सोए रह जाना है, किसी को कोई पता ही नहीं है, किसी को कोई पता नहीं। और आगे जाके भी जो डंडे चार्ज होते हैं ना, मैं क्या किया, क्या लाया, सोफा लिया, बेड लिया, कुर्सियां ले, कुड़ी को 50 लाख दिता, 25 तोड़े सोना दिता, बहुत ही गड्डी ली, तो बस यही सब होता ना, यही जीवन खत्म, यही पे जीवन खत्म है। तो ये सब नहीं चलेगा। लो, सब कुछ लो, जीवन के रहते सब कुछ जिम्मेवारियां करनी पड़ती है, करनी भी चाहिए। करो, आनंद लो। मनुष्य जीवन बड़ी मुश्किल से मिलता है। देवता भी मनुष्य जीवन को तरसते हैं, मनुष्य शरीर को देवता भी तरसते पड़े हैं। बहुत अनमोल है, इसका हर तरह का एंजॉय लो। लेओगे तब जे छोड़ेंगे तुमको। ये जो बैठे हुए हैं सत्ता बनाए हुए कलयुग में, अपना रजस्व बनाए पड़ेगा। जो मिनट में तो टांग तोड़ देते हैं, मिनट में गोड्डा तोड़ देते हैं। तो फिर कोई माता जी बैठी है मेरी तरह, फिर वो जोड़ती है उसको, ठीक है ना? तो तब कैसे बचना, कैसे बचना? अगर जीवन से माता जी निकल गई तो कहाँ जाओगे? तब प्लेटें पड़ेगी। ये तो नहीं जब तक हटते तब तक तो ये अपना पूरा जोर लगाएंगे, तो डाल लेंगे। उनका दिया है, इसका गोड्डा तोड़ दे, प्लेट पड़नी तो पड़नी, फिर तो चाहे तुम जो मर्जी कर लो। अगर कोई टकर जाएगा बीच में मेरे जैसा, तो प्लेट पाएगा उल्टी। तो सच बात बता रही हूँ, मैं नहीं डरती। हमने आपको देखा, दिक्कतें हमारे ऊपर भी आती है, हमको भी दिन रात मार रहे हैं, दिन रात सता रहे हैं। तो ऐसा नहीं है कि भाई डरना नहीं है किसी ने भी, और हिम्मत रखनी है, शिक्षा लेनी चाहिए। कहीं बैठ करके आप ना सुकून की नींद ले सकते, ना अपने परिवार से आप जीवन आनंद ले सकते, ना सुख चैन से कहीं आप बैठ सकते हो। छोटे छोटे बच्चों को बीमार कर दिया जा रहा है, खाने सब कुछ खाते हुए भी वो खा नहीं पा रहे हैं। ऐसी हालात बच्चों के, छोटे छोटे बच्चों के लीवरों में क्या बढ़ गया है जो वो उनके लीवर कमजोर आ रहे हैं, है ना? तो ये सब कारण है, और भाई बहुत बुरा हाल है। तो थोड़ा बहुत अपना भक्ति